सो हेलो गाइज, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल मोबाइल टिप्स में। दोस्तों हम आज की वीडियो में बात करने वाले हैं Vivo Y73 फ़ोन के बारे में। अगर ये फ़ोन आप यूज़ करते हैं तो वीडियो आपके लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग, काफ़ी मज़ेदार होने वाली है, क्योंकि इसमें आज हम बात करने वाले हैं अपने फ़ोन में ऑल साउंड को कैसे ऑन करेंगे, उसे कैसे यूज़ करेंगे। हमारी जो ऑल साउंड सेटिंग होती है उसमें क्या क्या रहता है, क्या क्या वाइब्रेशन रहता है, उसमें हम सब कुछ इसे यूज कर सकते हैं और उससे सबको ऑन कर सकते हैं। तो वीडियो को स्किप ना कीजिएगा, वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा दोस्तों। तो चलते हैं, सबसे पहले हम अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हमें इसके लिए सबसे पहले चलना होगा अपने फ़ोन की सेटिंग पर। यहाँ देखिए हमारी फ़ोन की सेटिंग, हमें इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तब हमें इसे थोड़ा स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे हमें दिखाई देगा साउंड का ऑप्शन। तो यहाँ पे देखिए साउंड का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो इस पर हम क्लिक कर देंगे। अब जैसे इस पर क्लिक करेंगे हमें कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। अब हमें इसे थोड़ा स्क्रॉल अप करना है। स्क्रॉल अप करेंगे तो यहाँ पे हमें दिखाई देगा अदर साउंड एंड वाइब्रेशन। तो यहाँ देखिए बहुत सारे जो है इस डायल पैड टोन, यहाँ स्क्रीन लॉकिंग साउंड है, चार्जिंग साउंड एंड वाइब्रेशन, टच साउंड, स्क्रीन कैप्चर टोन, टच वाइब्रेशन। तो इसमें 5-6 तरह की जो भी सेटिंग है सब कुछ है। हम यहाँ से डायल पैड टोन है, देखिए हमारे यहाँ पहले से स्क्रीन लॉकिंग, जैसे हम अपने फ़ोन को लॉक करते हैं तो उसकी भी आवाज़ हमारे फ़ोन में आती है। तो यहाँ से हम इस सेटिंग को ऑन कर देंगे। चार्जिंग साउंड एंड वाइब्रेशन, जैसे हम अपने फ़ोन को जब चार्ज पे लगाते हैं तो हमारे फ़ोन में जब साउंड आता है वाइब्रेशन दोनों एक साथ आवाज़ करती है। तो यहाँ इस सेटिंग को भी हम यहाँ से ऑन कर देते हैं। अब टच साउंड है, यानी हम अपने फ़ोन को जब टच करते हैं तो हमारे फ़ोन में वो भी आवाज़ से नहीं साउंड करेगा। तो इस सेटिंग को भी यहाँ से हम ऑन कर देंगे। स्क्रीन कैप्चर टोन, यानी अपने फ़ोन में जब हम स्क्रीन शॉट लेते हैं या स्क्रीन कैप्चर करते हैं तो हमारे फ़ोन में एक टिक की आवाज़ आती है, जो भी इस सेटिंग को यहाँ से ऑन कर देंगे। जब भी हम अपने फ़ोन में स्क्रीनशॉट लेंगे तो हमारे फ़ोन में जब एक आवाज़ साउंड यानी आ जाएगा यहाँ से। तो यहाँ से भी इस सेटिंग को ऑन कर देते हैं। अब टच वाइब्रेशन, यानी अपने फ़ोन में जब फ़ोन को टच करेंगे तो हमारे फ़ोन में जो टच करके थोड़ा देर टच करके होल्ड किए रहते हैं तो हमारे फ़ोन में जो वाइब्रेशन की आवाज़ यहाँ से भी आएगी। तो इस सेटिंग को भी हम यहाँ से ऑन कर दें। अब आपके फ़ोन में ये जो सब 6 सेटिंग है, इस सेटिंग को सब ऑन कर देंगे तो आपके फ़ोन में जो है ऑल साउंड सेटिंग एंड वाइब्रेशन सब कुछ यहाँ से ऑन हो जाएगा और उसे आप इस तरह से यूज कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। आई होप हमारी वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक, कमेंट व शेयर जरूर कीजिएगा। वह चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा ताकि मैं कोई न्यू वीडियो डालूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक पर। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।